टीके जी, आप कहां पर हैं? आपका फोन की घंटी बार बार बज रहा है। कृपया आप जल्द से जल्द फोन उठाइए और उनसे बात कर लीजिए। किसी को जरूरी बात करना है आपसे। मिस्टर टीके जी, प्लीज पिक अप द कॉल। किसी ने आपको चाहने वाला दिल से याद कर रहा है। कृपया आप कीमती टाइम निकालकर जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए, वरना आपका फोन कट जाएगा।